चलिए अब बात बड़ी खबर की। छिंदवाड़ा में कफ सिरप कांड में एक्शन में है प्रशासन। एमपी के अलग अलग जिलों में केमिस्ट दुकानों पर छापेमारी चल रही है। सख्ती के बाद अलर्ट मोड पर है सभी दवा विक्रेता। एनडीटीवी ने ग्राउंड जीरो पर जाकर रियलिटी चेक भी किया और ये जाना कि क्या अलग अलग मेडिकल स्टोर्स पर जो प्रतिबंधित कफ सिरप है क्या वो अभी भी बिक रहा है या फिर लोगों को ये जानकारी है कि ये बेचना प्रतिबंधित है। इसका क्या हो गया भैया? प्रॉपर है जी। हाँ नहीं है कहीं। छिंदवाड़ा में किलर कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद हुई बच्चों की मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। जिस कोल्ड ड्रिंक सिरप कई मासूमों की जान ली, वो कोल्ड ड्रिंक सिरप कहीं चोरी छिपे बाजार में बिक तो नहीं रहा। इसका रियलिटी चेक करने एनडीटीवी की टीम खुद ग्राउंड जीरो पर है। भैया कोल्ड ड्रिंक मिल जाएगी? नहीं भैया नहीं मिलेगी। क्यों? अवेलेबल ही नहीं है। आप न्यूज़ वगैरह नहीं देखते? नहीं मुझे नहीं पता कोल्ड ड्रिंक क्यों भैया वो बैन हो गई। बैन हो गई है? हाँ। अच्छा तो अब मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। पहले रखते थे? पहले भी नहीं रखते, चलती थी नहीं भैया अपने। अच्छा कहाँ कहाँ चलती है ये हॉस्पिटल के सामने अच्छा पूछ लीजिएगा। सिर्फ छिंदवाड़ा ही नहीं, मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में हमारी टीम एक एक दुकान में जाकर इस बात की पड़ताल कर रही है कि कहीं गुपचुप तरीके से किलर कोल्ड ड्रिंक बेची तो नहीं जा रही है। इसी कड़ी में एनडीटीवी की टीम नरसिंहपुर पहुंची। बैन हो गई है वो, बैन हो गई है। क्यों? छिंदवाड़ा में वो हुआ है ना, बच्चों की डेथ हो गई है। अच्छा अपने पास तो आ ही नहीं है, जो ब्रांड चलाते ही नहीं। थैंक यू भैया। माल बहुत कम रहता है। जल्दी आ रहे लंगड़े। पैसे कम लगे। और कौन कौन सा है इसके अलावा? कौन सा है? नरसिंहपुर में जितने भी दुकानों में कोल्ड ड्रिंक सिरप की डिमांड की गई, हर एक दुकानदारों का जवाब यही था कि सिरप नहीं है। वाला सिरप, जी हाँ, कोल्ड ड्रिंक के लिए हम नरसिंहपुर जिला मुख्यालय के करीब 7 से 8 मेडिकल स्टोर्स पर पहुंचे हैं। इस समय मौजूद है जिला चिकित्सालय पर। जिला चिकित्सालय से लगी हुई कई मेडिकल शॉप्स पे हमारी टीम गई है, हमारे साथी गए हैं। करीब 7 से 8 दुकानों पर हमने पहुंचकर अपने खुफिया कैमरे के जरिए इस दवा की, जो प्रतिबंधित दवा है, उसकी डिमांड की है। कोल्ड ड्रिंक सिरप को हमने मांगा है, लेकिन सभी दुकानदारों ने इसे देने से मना कर दिया है। कुछ दुकानदार तो ऐसे भी निकले, इतने जागरूक भी निकले कि उन्होंने ये कहा कि आखिर ये दवाई प्रतिबंधित होने के बाद किसने लिख दी। छिंदवाड़ा में जिस कोल्ड ड्रिंक सिरप ने बच्चों की जान ली, वो सिरप तमिलनाडु से वाया जबलपुर होते हुए छिंदवाड़ा पहुंची थी। लिहाजा एनडीटीवी की टीम ने जबलपुर में भी किलर कोल्ड ड्रिंक का रियलिटी चेक किया। कोल्ड यही तो बैन हो गया है। हो गया अपने यहाँ मिलती है नहीं मिलती है? बैन हो गया है। पहले आती थी ये? यहाँ कहीं नहीं आती अपने यहाँ, जबलपुर में नहीं लगा। अच्छा जबलपुर ये फोन में लिख के अरे इसका पूरा पत्र दिखा। अरे एक ने दे दिया लिख के, मैंने बोला पता है पूछता हूँ। एक जन ने लिख के दिया है, मैंने बोला पूछता हूँ मिल जाए तो। कौन महान आत्मा है? अब है, अब मुझे नहीं मालूम था, हमने बोले पूछ लेते हैं। पढ़े लिखे तो होना चाहिए। इतना बताओ। पेपर में चल रहा है, सब में आ रहा है, न्यूज में आ रहा है। ये किडनी फेल हो रही है। छिंदवाड़ा में ही बड़े बच्चे छिंदवाड़ा। कोल्ड ड्रिंक सिरप को लेकर एनडीटीवी लगातार प्रमुखता से इन खबरों को दिखा रहा है। इसका नतीजा अब ग्राउंड जीरो पर भी दिखने लगा है। जितने भी केमिस्ट हैं, उनसे जब कोल्ड ड्रिंक सिरप की डिमांड की जा रही है, तो सभी का जवाब एक ही मिल रहा है, सिरप नहीं है, सिरप बैन है। कोल्ड ड्रिंक का सिरप है क्या? कौन सा? कोल्ड ड्रिंक नहीं नहीं है? नहीं एक आध पीस हो तो? नहीं भैया, एक भी नहीं। अरे नेस्टो डीएस का नहीं नहीं मिल पाएगा। बच्चों के लिए होता है ना? हाँ, बच्चों के लिए सर्दी का आपका बैन हो गया, फिर नहीं मिलेगा। कहीं नहीं मिलेगा? नहीं, मुश्किल है। तो कैसे लिख दिए पर्ची में? तो मेरे ख्याल में हाँ भैया, फिर कहीं नहीं मिलेगा? मुश्किल है भैया, कहीं नहीं मिल पाएगा। एक आध सीसी एक भी नहीं मिलेगी।
छिंदवाड़ा की घटना के बाद हर जिले में प्रशासन भी अब हाई अलर्ट पर है। दुकानों में लगातार छापेमारी जारी है। डिंडोरी में कलेक्टर्स ने मेडिकल स्टोर्स की जांच के लिए अलग अलग टीमें बना दी हैं। की मेडिकल की जांच की जा रही है। देखिए, जैसे कि आपको पता है कि पिछले कुछ दिनों से छिंदवाड़ा में जो घटनाएं हुई हैं, कफ सिरप के कारण कुछ बच्चों की डेथ होने के समाचार भी सामने आए हैं और जांच में भी पाया गया है। तो कलेक्टर महोदय के निर्देश पर पूरी टीम बनी हुई, तीनों सब डिवीजन के लिए, शेखपुरा, डिंडोरी, बाजार, और सभी मेडिकल दुकानों की जांच की जा रही है कि जो भी ये प्रतिबंधित कफ सिरप है, कोल्ड ड्रिंक और ये 2 कफ सिरप जो नेक्स्ट डी, और अभी 2 कफ सिरप के नाम और आए हैं, तो उस तरह के कफ सिरप क्या हमारे डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में या सब डिवीजन में या तहसीलों में क्या मेडिकल दुकानों पर रखे तो नहीं हुए हैं या उनके द्वारा विक्रय तो नहीं किया जा रहा। यहाँ हमने स्टॉक को भी चेक किया, ये पाया है। रीवा में भी सब अटेंशन मोड में है। यहाँ तक कि केमिस्ट भी अब हर पर्ची को ठीक से जांचने के बाद ही दवाइयाँ दे रहे हैं। 30 साल से मैं मेडिकल स्टोर संचालित कर रहा हूँ। हम लोग कभी थोड़ी बहुत जनरल प्रैक्टिस वो हमको है अधिकार करने का, क्योंकि मैं रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूँ। तो हम लोग अगर कोई गरीब पेशेंट वगैरह आता था तो अपने विवेक से थोड़ी बहुत दवाइयाँ देते थे। लेकिन जब से ये छिंदवाड़ा की घटना हुई और हम लोगों ने न्यूज़पेपर में पढ़ा और मध्य प्रदेश शासन की जो गाइडलाइन आई, जारी हुई, हम लोगों ने तुरंत उसका पूर्णतः पालन चालू कर दिया है। प्रशासन हरकत में है, केमिस्ट सजग हो गए। काश ये चीजें पहले हो जाती तो आज मासूमों की जान नहीं जाती। ब्यूरो रिपोर्ट, एनडीटीवी। और किलर कोल्ड ड्रिंक का जो रियलिटी चेक है, हमारे संवाददाता अलग अलग जगहों पर गए, वहां पर उन्होंने मेडिकल स्टोर्स पर जाकर बातचीत की, देखा कि वहां पर जहरीला कोल्ड ड्रिंक, जहरीला कफ सिरप मिल रहा है या नहीं, आसानी से उपलब्ध है या नहीं। हमारे सहयोगी शाश्वत शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं छिंदवाड़ा से, संजीव चौधरी हमारे साथ जुड़ रहे हैं जबलपुर से। संजीव, मैं आपके पास आ रही हूँ। कई मेडिकल स्टोर्स पर आप गए, जब आपने पूछा कि एक विशेष कंपनी का यहाँ पर कफ सिरप मिल रहा है या नहीं, क्या जवाब आपको मिला? किस तरीके का रिएक्शन मेडिकल स्टोर का उस वक्त था, मेडिकल स्टोर मालिक का? देखिए, जबलपुर में एनडीटीवी की खबर का व्यापक असर हुआ है। फिर समाचार पत्रों में भी ये समाचार लगातार जारी होता रहा है कि इस सिरप से छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत हुई और इसके साथ इसे बैन कर दिया गया है। तो यहाँ तक कई दुकानदारों ने तो उल्टा हमसे ही प्रश्न कर लिया कि आखिर ये बैन होने की समाचार आपको नहीं है क्या? ये किसने लिख के दिया है? जिस डॉक्टर ने लिख के दिया है, आप मुझे इसका नंबर बताइए, मैं उससे बात करता हूँ कि बैन होने के बाद कैसे लिख रहा है। तो जबलपुर में ना सिर्फ शहरी बल्कि जो ग्रामीण क्षेत्र है वहां पर भी लोगों में पूरी सजगता मिली। वैसे भी जो जबलपुर में पहला छापा पड़ा था, जो कटारिया फार्मास्यूटिकल्स है, उसने यही बताया था कि सिर्फ ये जो सिरप ये छिंदवाड़ा भेजा जाता है और छिंदवाड़ा के 3 स्टॉकिस्ट ही इस सिरप को रिटेलर्स को बेचते हैं। तो जबलपुर और आसपास के जिलों में इन 2 सिरप के मिलने की कोई सूचना नहीं थी, लेकिन इस कॉम्बिनेशन के बहुत सारे सिरप अभी भी उपलब्ध है और बाजार मिल रहे हैं। जी, तो ऐसे में संजीव, आपने बताया कि इस कॉम्बिनेशन के और सिरप हैं जो बाजार में उपलब्ध हैं और आसानी से वो लोगों को मिल भी रहे हैं, क्योंकि देखिए कल हमने ये दिखाया था और ये रिपोर्ट कई जगहों से चली थी कि और भी कंपनी के कफ सिरप्स को जब्त किया गया है। ये जांच की जा रही है कि क्या उनमें तो कोई ऐसा जहरीला सब्सटेंस नहीं है जो बच्चों के लिए खतरनाक हो सकता है। ऐसे में ऐसी कोई खबर जबलपुर से कि कुछ और कंपनीज के सिरप्स को भी जब्त किया जा रहा है टेस्टिंग के लिए? नहीं, जबलपुर में अभी इस तरीके की तो कोई खबर नहीं है, लेकिन आसपास के सारे जिलों से ये खबर आ रही है जी कि लगातार ड्रग इंस्पेक्टर सब इस तरीके के कॉम्बिनेशन के कई सारे सैंपल्स कलेक्ट कर रहे हैं और उनको अब जांच के लिए भेजा जाएगा। चूंकि ये केंद्र सरकार की जो औषधि नियंत्रण अथॉरिटी है उसके द्वारा ये कॉम्बिनेशन प्रतिबंधित नहीं है। अभी तक जो प्रतिबंध किया गया है
वह कोल्ड्रिफ और जो DS सिरप है उस पर किया गया है। जी कंपनी पर प्रतिबंध किया गया है, इसलिए अभी कॉम्बिनेशन मार्केट में उपलब्ध है। हमारे सहयोगी शाश्वत भी हमारे साथ बने हुए हैं। संजीव, मैं आपके पास लौट रही हूँ। शाश्वत, कई मेडिकल स्टोर्स का आपने भी जायजा लिया, क्या वहां पर तस्वीर आपको नजर आई? कितने अवेयर हैं जो स्टोर मेडिकल स्टोर संचालक हैं वो, और साथ ही वहां पर जो दवाई खरीदने के लिए लोग पहुंचते हैं वो भी? देखिए, क्योंकि ये मामला छिंदवाड़ा से देखिए शुरू हुआ, छिंदवाड़ा से बच्चों की मौत आना शुरू हुई। देखिए, जिस दिन जब उस समय के तात्कालीन कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने जब 2 कफ सिरप पे बैन लगाया था, उसके अगले दिन भी मैंने छिंदवाड़ा के कम से कम 20 से 25 मेडिकल स्टोर्स पे जाके ये इस दवाई का पूछा था। तभी इतनी अवेयरनेस आ गई थी, क्योंकि देखिए जो मेडिकल यूनियन होता है इनका नेटवर्क काफी तेज होता है। जैसे ही कलेक्टर ने जब सख्ती की, उस समय शीलेंद्र सिंह ने जब 2 कफ सिरप्स को बैन किया, तभी मेडिकल स्टोर्स या तो जिनके पास होंगे उन्होंने तब दिया नहीं, लेकिन फिलहाल जो कल हमारी जो रिपोर्ट थी, कल लगभग मैं 8 से 9 मेडिकल स्टोर में गया, किसी भी तरह कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रॉन DS की यहाँ पे किसी भी तरह कोई दुकान मिली। क्योंकि देखिए छिंदवाड़ा में जिस स्तर पे ड्रग विभाग, औषधि नियंत्रण विभाग ने कार्रवाई जो की है, खासतौर पे परासी और छिंदवाड़ा में, देखिए अपना जो मेडिकल है, जो डॉक्टर प्रवीण सोनी जो आरोपी हैं अभी फिलहाल, अभी उनकी जो पत्नी है, उनका मेडिकल स्टोर का लाइसेंस भी कैंसिल किया गया है। यहाँ पे अपना जो फार्मा है, जो स्टॉकिस्ट थे, जैसे संजीव सर अभी बता रहे थे कि जो जबलपुर के जो कटारिया जो स्टॉकिस्ट हैं, जो कटारिया फार्मास्यूटिकल, वहां से जो है अपना जो मेडिकल है जिसको सील किया गया, जिसकी सबसे पहले खबर NDTV ने दिखाई थी, उसके बाद जो तमाम जो केमिस्ट की जो शॉप्स हैं उसमें कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रॉन DS को देखे, जो परसों एक दुकान से जब लगभग 2-3 दिन पहले कम से कम 30 से 40 बोतल की परचेस हिस्ट्री जो है एक मेडिकल स्टोर पे प्राप्त हुई थी। लेकिन चूंकि इस पे बैन की खबर काफी तेज छिंदवाड़ा में थी, काफी फैली ये खबर, और जैसे समाचार पत्रों में और मीडिया में काफी ये मामला रहा, तो जो दुकान के जो संचालक, उनसे हमारी बात भी हुई थी, उन्होंने कहा था हमने उसको वापस कर दी। जैसे बैन हुआ था उसके अगले दिन हमने इस कफ सिरप को बैन कर दिया। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो छिंदवाड़ा के मेडिकल स्टोर पे फिलहाल ये दोनों कफ सिरप जो है फिलहाल अभी उपलब्ध कहीं पे नहीं है। छिंदवाड़ा हो या छिंदवाड़ा के जो जितनी तहसील है, लगभग 8 से 9 छिंदवाड़ा के आजू बाजू तहसील है, खासतौर पे क्योंकि ये परासिया से जुड़ा हुआ मामला था। क्योंकि देखिए ये कफ सिरप पे एक बात ये निकल के सामने आई सभी मेडिकल स्टोर से, जो छिंदवाड़ा के जो मेडिकल स्टोर्स हैं, जो शहर के मुख्य मेडिकल स्टोर है, वहां पे ये दवाई की सप्लाई नहीं होती थी। इस दवाई को खासतौर पे सप्लाई किया जाता था परासिया, और उसमें भी जो प्रवीण सोनी है, जो उनकी जो बीवी, जो प्रोपराइटर हैं, जो मेडिकल शॉप चलाती है, खासतौर पे उनके क्लिनिक के आजू बाजू जो 2-3 जो 4 मेडिकल शॉप्स हैं, वहां पे सबसे ज्यादा इस कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रॉन DS की जो है सप्लाई होती है। आप देखें छिंदवाड़ा में भी हर मेडिकल शॉप पे ये जो कोल्ड्रिफ है ये नहीं मिलती है, आप देखें। और दूसरी जगह पे भी, जैसे छिंदवाड़ा से लगे हुए पांडुरना जिला है, बैतूल जिला है, सिवनी जिला है, वहां पे भी मैंने बात की, वहां पे भी कोल्ड्रिफ सिरप की जो बॉटलें हैं इतनी आसानी से नहीं मिलती। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो इस खबर का व्यापक असर हुआ है, लोग भी अवेयर हुए हैं। देखिए मेडिकल जो संचालक हैं, जो दुकान चलाते हैं, उन्होंने भी कहा कि आप न्यूज़पेपर नहीं देखते, आप पेपर नहीं देखते, इसको बैन कर दिया गया है, और कैसे कोई डॉक्टर अभी भी प्रिस्क्राइब कर रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए सूचना का तो असर हुआ है। फिलहाल छिंदवाड़ा में तो किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे कोल्ड्रिफ और इस तरह की जो अमानक जो कफ सिरप से जहरीले जिससे बच्चों की मौत हुई है, फिलहाल वे उपलब्ध नहीं है। हाँ शाश्वत, आप बता रहे परासिया एक ऐसी जगह है जहां के आसपास के कुछ मेडिकल स्टोर्स पर ये उपलब्ध थी दवाई, पूरे छिंदवाड़ा में नहीं। अब सवाल ये उठता है, अच्छी बात है कि जो मेडिकल स्टोर संचालक हैं वो अवेयर हुए हैं, लेकिन अगर कुछ ग्रामीण इलाकों की हम बात करें, लोग इसको लेकर कितने अवेयर हैं? क्योंकि ज़्यादातर मामलों में ये भी देखा गया कि कुछ ऐसी जगहों पर बच्चों को ये दवाई दी गई जिन्हें ये जानकारी नहीं थी कि बहुत छोटे बच्चों को ये दवाई नहीं देनी है। कई बार बहुत से लोग बिना डॉक्टर की सजेशन के सीधे मेडिकल स्टोर पर जाते हैं कि बच्चे को खांसी है, जुकाम है, कोई दवा दे दो। तो ऐसे में उन लोगों तक भी अवेयरनेस, कोई जागरूकता वहां तक भी फैली है, लोगों को इस बात की जानकारी है? देखिए बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि जब कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने लगभग जब बायोप्सी की रिपोर्ट जब शेयर की गई छिंदवाड़ा से, तब 2 जो सिरप को बैन लगाया, तो उस समय के कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने सभी घरों में आशा कार्यकर्ताओं को स्क्रीनिंग के लिए यहाँ पे भेजा गया। लगातार हर दिन लगभग 120 से 130 बच्चों की यहाँ पे स्क्रीनिंग छिंदवाड़ा के हर गाँव में, हर तहसील में, हर जगह आशा कार्यकर्ताओं, सरकारी कर्मचारियों, अधिकारियों को लगाया गया था कि हर घर में आशा कार्यकर्ता गए,
हर जगह पेरेंट्स से उन्होंने बात की। देखिए कई जगहों पे जो है छिंदवाड़ा का खासतौर पे, देखिए छिंदवाड़ा एक बहुत बड़ा जिला है, अगर छिंदवाड़ा और पांडुरना को मिला लिया जाए तो ये बहुत बड़ा जिला है। हर जगह हर गांव में आशा कार्यकर्ता पहुंचे, उन्होंने वहां पे सर्वे लिया, फीडबैक लिया, पेरेंट्स से बात की। खासतौर पे जिन घरों में छोटे बच्चे थे या जिन घरों में छोटे बच्चे नहीं थे, उन्हें भी आशा कार्यकर्ताओं द्वारा जो है खासतौर पे जो है घरों की जांच की गई। जो जिन की हिस्ट्री मिली थी, जिनकी नहीं भी मिली थी, तो उन्हें इन दवाई सिरप्स के बारे में बताया गया, समाचार पत्रों के माध्यम से पहुंचाया गया, पैम्पलेट के माध्यम से पहुंचाया गया। खासतौर पर आशा कार्यकर्ता हैं, उनके माध्यम से हर घर में जो है खासतौर पर जिनके घरों में बच्चे हैं उनको बताया गया, उनके यहाँ जो कफ सिरप्स थी उनको चेक किया गया, उन्हें अवेयर किया गया। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो अवेयरनेस का जो प्रोग्राम उस समय जो जिला प्रशासन ने चलाया, हालांकि काफ़ी लेट ये प्रोग्राम चला, हालांकि इसका ये फायदा हुआ कि जो कफ सिरप जो जा चुकी थी, कम से कम लोग इस चीज़ से अवेयर हुए और लोगों ने किसी भी तरह बच्चों को कफ सिरप्स नहीं यहाँ पे नहीं दी गई अपने बच्चों को। तो आशा कार्यकर्ताओं की जो स्क्रीनिंग थी उससे काफ़ी इसका असर हुआ, जिससे और भी ज़्यादा जो केसेस हैं, अब देखिए अब केसेस नहीं आ रहे हैं जिन्हें नागपुर रेफर किया जा रहा है, किडनी पेशेंट है। जो बच्चे आ भी रहे हैं वो सामान्यतः किडनी फेलियर के पेशेंट नहीं है, नॉर्मल वायरल फीवर के भी। कल मैं जिला अस्पताल भी गया था, तो जो इस तरह के जो पेशेंट है किडनी फेलियर वाले, वो अब फिलहाल किसी भी तरह से छिंदवाड़ा जिला अस्पताल में नहीं आ रहे हैं। जी शाश्वत, आप नजर रखिएगा, हम लगातार इस खबर से जुड़ा हुआ ताज़ा अपडेट आपसे लेते रहेंगे। फिलहाल आपका शुक्रिया। तो अब जांच, हर मेडिकल स्टोर पर भी जांच टीम पहुंच रही है और हमारे सहयोगी शाश्वत शर्मा ने कई मेडिकल स्टोर्स पर जाकर इसका जायजा भी लिया कि क्या वहां पर ये दवा उपलब्ध है या फिर नहीं।